क्या कौवे आपके लिए पैसे चोरी करके ला सकते हैं? बस इसी को साबित करने के लिए इस बंदे ने एक एक्सपेरिमेंट किया। ये सबसे पहले जाता है और आसपास के कौवों को दाना देता है और धीरे धीरे सारे कौवों का ट्रस्ट जीत जाता है। और जब इसे लगता है कि सारे कौवे इसके साथ कंफर्टेबल है, तब होती है असली ट्रेनिंग। ये क्या करता है, ग्राउंड में बहुत सारे सिक्के और नोट रख देता है और जब भी कौवा उसको टच करता है या फिर इसे ला कर देता है तो ये उसे एक्स्ट्रा खाना देता है, जिससे कौवों को धीरे धीरे पता लग जाता है कि अगर ये पैसे को लाकर इस बंदे को देंगे तो ये उनको एक्स्ट्रा खाना देगा। फिर क्या था, कौवे चारों तरफ से पैसे लेकर आदमी को देने लगते हैं और आदमी भी उन्हें एक्स्ट्रा खाना देने लगता है और ये एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुल रहता है। वैसे क्या आपके पास ऐसे कौवे होंगे तो आप इनसे क्या कराओगे? कमेंट में जरूर से बताना।